वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तमाम व्यूअर्स माशाल्लाह आज एक एक गोट फार्म पे बच्चे दिखा रहे हैं जो कि 3-3 साढ़े 3-3 माह के बच्चे हैं। और माशाल्लाह बच्चे देखो भाई, 5 बजे का टाइम है शाम का। आराम से फीड खा के दाना खा के आराम से बैठे हुए हैं। देखो भाई किस प्रकार बच्चे रेस्ट कर रहे हैं भाई। और उम्मीद है भाई लगभग किसी के जानवर इस तरह रेस्ट नहीं करते होंगे खुले आराम से एक दूसरे के ऊपर बैठ के। नहीं तो इस टाइम जो टाइम है वो अनाज का हो जाता है भाई, चारे का हो जाता है, पर फिर भी ये बकरे आराम से बैठे हैं क्योंकि ये शाम को ही चारा ज़्यादा दे लेते हैं भाई। छोटे छोटे बच्चे हैं भाई, 2-2 ढाई-ढाई 3-3 महीने के भाई। माशाल्लाह बच्चे देख सकते हो। कमेंट करो कैसे बच्चे लगे भाई। और बच्चे की ग्रोथ देखो, हर बच्चे की माशाल्लाह ग्रोथ देखो कैसी है।